Great Inventions, Unit 1, Newspaper Reports. Report number 2, 9 September 2004. NASA humbled a sun catcher's drop ball. Chris Harris, Dugway, Utah, USA. Grade 8, Oxford Progressive English. I'm Munazza Noman from Easy English. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. My dear students, in this video, we'll share the meanings of the difficult words, we'll check the translation, we'll check the acronyms, we'll share bit detail and information, as well as the idiomatic expressions. And this video I prepared on the demand of Miss Amreen. Amreen, my very dear students, Amreen, your video is here, so let's enjoy. So, NASA, what is NASA? NASA, National Aeronautics and Space Administration, and that is where? In USA. NASA, N stands for National, A Aeronautics, S Space, A Administration. USA, National Aeronautics and Space Administration, USA, and NASA is acronym. The National Aeronautics and Space Administration, NASA, is an independent agency of the US. What is it? It is an independent agency. And where is it? In USA. US federal government responsible for the civilian space program as well as aeronautics and space research. Kya cheez manage karti hai ye? Ye space research ko manage karti hai. And more than 18,000 professionals from diverse backgrounds are united by a common purpose. Itne sare log ek common purpose ke liye isme united hain. And to pioneer the future in space exploration, scientific discovery and aeronautics research. Ye sab kuch ye manage hota hai isme. NASA was started on October 1, 1958. 1958 mein ye start hui as a part of the United States government. NASA is in charge of US science and technology that has to do with airplanes or space. Saath saath hum meanings bhi dekhte jayenge. ताकि जब हम रिपोर्ट को स्टडी करें, इसको रीड आउट करें, इसको समझें, तो एट द एंड ऑफ द चैप्टर यू विल बी एबल दैट व्हाट द रिपोर्ट राइटर वांट्स टू कन्वे टू द रीडर. आप उसको समझने के काबिल हो जाएंगे. एरोनॉटिक्स क्या है? अ साइंस डीलिंग विद द ऑपरेशन ऑफ एयरक्राफ्ट्स एयरप्लेन्स. नासा का मोटो क्या है? नासा का मोटो है वी मेक एयर एंड स्पेस अवेलेबल फॉर एवरीवन. स्लोगन क्या है इसका? एट नासा we make air and space available for everyone. Air for everyone and space for everyone. Very interesting. So topic जब हमने देखा था drop the ball. तो drop the ball क्या है? ये idiomatic expression है. इसका मतलब है make an error, miss an opportunity, to make a mistake, especially by doing something in a stupid or careless way. कोई बहुत बड़ी गलती करना, अपने stupidity की वजह से कोई गलती करना, कोई blunder हो जाना, कोई अपॉर्चुनिटी मिस कर देना. ड्रॉप द बॉल इसका ये मतलब है. और सन कैचर्स जो वर्ड यहाँ पर यूज़ हुआ है टॉपिक में, वो पायलट्स के लिए यूज़ हुआ है. अब देखिए, आपने मिशन इम्पॉसिबल जैसी मूवीज़ अगर देखी हो तो आपको थोड़ा आइडिया होगा. मिशन इम्पॉसिबल भी यूएसए की मूवी है ना. तो ये जो रिपोर्ट 2 है दैट वॉज ऑल्सो जस्ट लाइक द मिशन इम्पॉसिबल. एक मिशन लेके ये निकले लेकिन ये उस मिशन में नाकाम हो गए. मिशन की टाइप क्या थी? मिशन की टाइप ये थी कि जिस स्पेस प्रोब ने सन के पार्टिकल्स लेकर ज़मीन में दाखिल होना था, उस स्पेस प्रॉप को, स्पेस कैप्सूल को पायलट्स ने कैच करना था और फिर उस पर साइंटिस्ट ने रिसर्च करनी थी. अब मिशन की टाइप क्या थी? सैंपल रिटर्न मिशन, सैंपल कलेक्ट करना था. मिशन की ड्यूरेशन कितनी थी? ये मिशन 3 साल तक अपनी ड्यूरेशन में रहा. 3 years 30 days 23 hours and 44 minutes, ये इसकी कम्प्लीट ड्यूरेशन थी. और आज से कोई 16 years 7 months and about 13 days ago, ये 2021 है, तो ये 16 साल पहले का हम इसमें सारा सिनेरियो देख रहे हैं. इसकी लॉन्चिंग डेट कब थी? इस मिशन को स्टार्ट किया गया August 8, 2001 में, और लैंडिंग डेट थी इसकी September 8, 2004. रिपोर्ट को स्टडी करने से पहले थोड़ा सा हमें पता होगा तो हमारा इंटरेस्ट इसमें डिवेलप होगा. और लैंड होना कहाँ पर था? डगवे प्रूविंग ग्राउंड में. ये देखिए टीम कितनी एंथुजियास्टिक है. रिपोर्ट 2 आपकी बुक में पेज नंबर 12 पे है. बुक को आप सामने रखेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने का.
स्टार्ट करते हैं. दे वर नोन एज द सन कैचर्स विद अ टिपिकल लैक ऑफ मॉडेस्टी टू वेटरन हॉलीवुड हेलीकॉप्टर पायलट्स लिफ्टेड ऑफ फ्रॉम द यूटा डेजर्ट यस्टरडे एज पार्ट ऑफ अ डियर डेविल मिशन टू कैच अ नेसा स्पेस प्रॉप एज इट री एंटर्ड द अर्थ एटमोसफियर एट 24,700 माइल पर आवर. अब जो सन कैचर्स थे, जो पायलट्स थे, उनमें मॉडेस्टी की बहुत कमी लग रही थी. दे वर कंसिडरिंग समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डनरी. वो अपने आप को कुछ बहुत ज़्यादा अपने ऊपर फ़ख्र कर रहे थे. उनमें इनकसारी की कमी लग रही थी और वो यूटा डेजर्ट से उन्होंने उड़ना था. और इस बड़े ख़तरनाक मिशन में उनका मकसद क्या था कि वो नेसा स्पेस प्रॉप को, जो कि ज़मीन में दाखिल हो रहा था, जिसकी स्पीड थी 24,700 माइल पर आर, उसको पकड़ लें. मीनिंग्स देखिए, पिक्चर्स को साथ साथ इन्जॉय कीजिए. ये देखिए स्पेस प्रॉप. वर्ड्स मीनिंग्स में वेटरन का मतलब क्या है? एक्सपीरियंस मेंबर, तजर्बाकार मेंबर. यूटा इज़ अ स्टेट इन द माउंटेन वेस्ट रीजन ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स. डेयर डेविल आर रेकलेसली बोल्ड. ये देखिए मूवीज़ की तरह के सारे सीन्स आपके पास. वो सन कैचर्स के नाम से जाने जाते थे. वो जो पायलट्स थे, सन कैचर्स के नाम से जाने जाते थे. इनकसार के एक अमूमी फुकदान के साथ, मॉडेस्टी की उनमें लैकिंग थी, मॉडेस्टी कम थी. हॉलीवुड के दो तजर्बाकार हेलीकॉप्टर पायलट, हॉलीवुड आपको पता है मूवीज़ में बड़ा नाम है हॉलीवुड का, उसके पायलट थे वो. और हॉलीवुड की मूवीज़ में कितना एडवेंचर होता है, कितनी थ्रिल होती है, एक्स्ट्रा ऑर्डनरी लोग वो लग रहे होते हैं. हॉलीवुड के तजर्बाकार पायलट नासा के खलाई तहकीकी जहाज़ को पकड़ने के पुरखतर मिशन के तौर पर निकले थे, जबकि वो 24,700 मील फी घंटा की रफ्तार से ज़मीन की फ़िज़ा में दोबारा दाखिल हुआ. ये जो तहकीकी जहाज़ था, इसकी स्पीड कितनी थी? 24,700 मील फी घंटा. और इसी को पकड़ने के लिए ये सन कैचर्स निकले थे. और सहराए यूटा से ये हवा में बुलंद हुए थे. इनके जो जहाज़ थे इन पायलट्स के, वो सहराए यूटा से फिज़ा में बुलंद हुए थे. और उनका मिशन क्या था? कि वो खलाई तहकीकी जहाज़ को पकड़ लें. बट द मिशन विच कॉस्ट मोर देन 140 million वेंट हॉरिबली रॉन्ग. ये मिशन इनका बहुत बुरे तरीके से नाकाम हो गया. एंड अनलाइक इन द फिल्मों में तो देखें, नामुमकिन काम को भी मुमकिन बना दिया जाता है. जो देखने वाले होते हैं वो बड़े हैरान हो रहे होते हैं कि ये कोई आम इंसान तो ये कर ही नहीं सकता, ये एक्स्ट्रा ऑर्डनरी लोग हैं जो इस तरह के थ्रिल्स करते हैं, इस तरह के स्टंट्स करते हैं. तो अब ये इनका मिशन नाकाम हो गया और फिल्मों वाला कोई सीन इसमें ना चल सका. नो अमाउंट ऑफ स्पेशल इफ़ेक्ट्स कुड सेव इट. स्पेशल इफ़ेक्ट्स क्या होता है, ये अभी हम शेयर करते हैं. ये देखिए मूवीज़ में तो ऐसे एक्स्ट्रा ऑर्डनरी काम कर रहे होते हैं कि हमें लग रहा होता है कि हम तो कुछ भी नहीं है, ये पता नहीं क्या क्या कर सकते हैं. स्पेशल इफ़ेक्ट, विजुअल और साउंड इफ़ेक्ट्स इंट्रोड्यूस्ड इनटू अ मोशन पिक्चर वीडियो रिकॉर्डिंग और टेप्ड टेलीविजन प्रोडक्शन. स्पेशल इफ़ेक्ट साउंड की फॉर्म में, बैकग्राउंड म्यूजिक की फॉर्म में, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी फिक्शन की फॉर्म में, मूवी में एक थ्रिल क्रिएट करने के लिए स्पेशल इफ़ेक्ट्स को यूज़ किया जाता है. अब ये मिशन, मगर ये मिशन जिस पर 14 करोड़ डॉलर से ज़्यादा खर्च हुए, 14 करोड़ डॉलर, नहायत बुरी तरह नाकाम हो गया. और फिल्मों के बरअक्स स्पेशल इफ़ेक्ट की कोई मिकदार इसे बचा ना सकी. फॉर द सिविलियन स्टंट पायलट्स इट वॉज द मिशन ऑफ अ लाइफ टाइम एंड इन स्पाइट ऑफ देयर वर्क इन रिसेंट ब्लॉकबस्टर्स दे कुड बेयरली हाइड देयर एक्साइटमेंट एज दे स्वैगर टूवर्ड्स देयर हेलीकॉप्टर्स एट डॉन यस्टरडे. ब्लॉकबस्टर मीन्स अ वेरी सक्सेसफुल फिल्म, बहुत कामयाब मूवी. स्वैगर, वॉक इन अ प्राउड वे, फ़खरी अंदाज से चलना. गैर फौजी स्टंट हवाबाजों के लिए ये ज़िंदगी में सिर्फ एक बार आने वाला मिशन था. बार बार उनको ऐसा मौका नहीं मिलना था, सिर्फ एक बार आने वाला मिशन था. और हालिया नहायत कामयाब फिल्मों में इनके काम करने के बावजूद, कल तुलोए सुबह के वक्त हेलीकॉप्टरों की तरफ अकड़ अकड़ कर चलते हुए, वो बहुत फ़ख्र के साथ चल रहे थे हेलीकॉप्टरों की तरफ, क्योंकि वो यही समझ रहे थे कि जो काम हम करने जा रहे हैं वो कोई भी नहीं कर सकता. वो अपने जोश को बमुश्किल छुपा पा रहे थे, बहुत एक्साइटेड थे. उनकी एक्साइटमेंट जो है वो बड़ी विजिबल थी. द प्लान विच हैड बिन केयरफुली रिहर्स्ड, उसकी बहुत दफ़ा रिहर्सल की गई उस प्लान की ओवर सेवरल ईयर्स, वॉज टू स्नैग द रिटर्निंग स्पेस कैप्सूल विद 20 feet hooks welded onto the underbellies of their helicopters.
दे वुड देन लोअर इट जेंटली टू अर्थ. उनका मिशन क्या था कि उनके जहाज़ों के नीचे वाले हिस्सों की तरफ 20 फीट के साइज़ के हुक्स लगे हुए थे और उन्होंने इस हुक्स की मदद से उन कैप्सूल्स को पकड़ना था, ये जो स्पेस कैप्सूल्स थे. और इन स्पेस कैप्सूल्स के अंदर सन पार्टिकल्स थे और इन्हीं पार्टिकल्स पे साइंटिस्ट ने रिसर्च करनी थी. अब इन पायलट्स का ये मिशन था कि ये कैप्सूल को पकड़ के आराम से ज़मीन पे ले आए और फिर साइंटिस्ट अपना काम शुरू करें. रिहर्सल की मीनिंग क्या है? प्रैक्टिस समथिंग बिफोर परफॉर्मिंग, कि कोई भी काम करने से पहले जो प्रैक्टिस की जाती है, जो बार बार उसको रिपीटेडली उस पर एक्शन किया जाता है, उसको कहते हैं रिहर्सल, टू गिव अ रिहर्सल. अंडर वैली, अंडर साइड, नीचे की तरफ. मंसूबा, जिसकी कई सालों से बड़ी एहतियात से मशक की गई थी, रिहर्सल की गई थी, ये था कि अपने हेलीकॉप्टरों के नीचे वाले हिस्सों से वेल्ड किए हुए 20 फीट लंबे अंकड़ों हुक्स की मदद से वापस आते हुए खलाई कैप्सूल को पकड़ लें. ये उनका मिशन था, ये उनका मंसूबा था कि वो उस खलाई कैप्सूल को उन हुक्स की मदद से, जो उन्होंने जहाज़ों के नीचे लगाए हुए थे, पकड़ लें, फिर वो इसे आराम से ज़मीन पर उतार देते. एट फर्स्ट एवरीथिंग वेंट एग्जैक्टली एज स्क्रिप्टेड. शुरू में बिल्कुल वैसे ही होता रहा जैसे प्लान किया हुआ था, जैसे मंसूबा बनाया हुआ था. वी हैव गॉट अ विजुअल, ये क्लॉकलियर लैंग्वेज है और इसका मतलब क्या है कि वी कैन सी इट, हम ये देख सकते हैं. सेट द वॉइस फ्रॉम मिशन कंट्रोल, मिशन कंट्रोल से ये आवाज़ आई कि हमने उस कैप्सूल को देख लिया है. एंड अ लाउड चीयरफुल फेल्ड द एयरक्राफ्ट हैंगर. हैंगर क्या होता है? वो बिल्डिंग होती है जहाँ पर जहाज़ खड़े होते हैं. एट यूटा डागोए मिलिट्री बेस, देखिए ये हैंगर आपको नज़र आ रहा है प्लेन के ऊपर. तो इसको आप जब मीनिंग्स में क्लियर करें तो हैंगर इज़ अ क्लोज बिल्डिंग स्ट्रक्चर टू होल्ड एयरक्राफ्ट और स्पेस क्राफ्ट. हैंगर्स आर बेल्ट ऑफ मेटल, वुड और कॉन्क्रीट, किसी चीज़ से भी ये बने हो सकते हैं. स्क्रिप्टेड का मतलब क्या है? प्लान्ड, मंसूबा बनाया हुआ. एंड वी हैव गॉट अ विजुअल, इट का इसका मतलब है वी कैन सी इट, हम ये देख सकते हैं. वर्ड्स मीनिंग्स के ऊपर मैंने हेडिंग दी हुई है वर्ड्स मीनिंग्स, ताकि आपको ये कन्फ्यूजन ना हो कि ये बुक का टेक्स्ट है या ये कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है. ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन वर्ड्स मीनिंग्स की फॉर्म में हम वीडियो में साथ साथ लेके चल रहे हैं. डगवे प्रूविंग ग्राउंड इज अ US आर्मी फैसिलिटी एस्टैब्लिश्ड इन 1942 टू टेस्ट बायोलॉजिकल एंड केमिकल वेपन्स, लोकेटेड एट साउथ वेस्ट ऑफ सॉल्ट लेक सिटी, यूटा, यूनाइटेड स्टेट्स. ये भी सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है. अब देखिए, पहले हर चीज़ मंसूबे के ऐन मुताबिक हो रही थी, जैसे वो स्क्रिप्टेड थी, जैसे मंसूबा बनाया हुआ था उसके मुताबिक हो रही थी. हमें नज़र आ गया, मिशन कंट्रोल से एक आवाज़ ने कहा, और यूटा डगवे मिलिट्री बेस के हैंगर में खुशी के नारे बुलंद होने लगे. अब वो सारे लोग खुश हो गए, उन्होंने कहा कि अब तो कोई मुश्किल काम ही नहीं है, अब तो हमने कैप्सूल देख लिया, अब तो हम इजीली उसको कैच कर लेंगे. द इलेशन वॉज अंडरस्टैंडेबल टू द नासा इंजीनियर्स एंड पायलट्स असेंबल्ड इन द हैंगर अलॉन्ग विद देयर फ्रेंड्स एंड फैमिली. दिस वॉज अ सेंसेशनल कमबैक फॉर द ट्रबल्ड स्पेस एजेंसी. इट हैड आफ्टर ऑल एंडर्ड स्टिंगिंग क्रिटिसिज्म आफ्टर द 2003 कोलंबिया स्पेस शटल डिज़ास्टर. अब ये कोलंबिया स्पेस शटल डिज़ास्टर क्या है, इसको भी एंड में हम शेयर करेंगे. ये देखिए जी, ये कोलंबिया स्पेस शटल डिज़ास्टर आपको नज़र आ रहा है. द स्पेस शटल, ये ऐसी शटल थी, स्पेस शटल कोलंबिया डिज़ास्टर वॉज अ फेटल इंसिडेंट. बड़ा एक तबाहकुन सा ये वाक़ा था इन द यूनाइटेड स्टेट्स स्पेस प्रोग्राम दैट अकर्ड ऑन February 1, 2003. और कोलंबिया स्पेस शटल डिज़ास्टर हुआ था 2003 में, व्हेन द स्पेस शटल कोलंबिया डिसइंटीग्रेटेड एज इट री एंटर्ड द एटमॉस्फेयर. अब जो ये स्पेस शटल थी, जब ये दोबारा ज़मीन में दाखिल होने लगी 2003 में, तो किलिंग ऑल 7 क्रू मेंबर्स, जो इसके पायलट्स थे सारे, वो भी इसी डिज़ास्टर में अपनी जान खो बैठे. द डिज़ास्टर वॉज द सेकेंड फेटल एक्सीडेंट इन द स्पेस शटल प्रोग्राम. अब इससे पहले नासा को ये नाकामी मिल चुकी थी, कोलंबिया स्पेस शटल डिज़ास्टर वाली, इसलिए अब वो ज़रा ज़्यादा कॉन्शियस था कि दूसरी नाकामी हमारे माथे पे टैग ना बन जाए. इलेशन, ग्रेट हैप्पीनेस, बहुत ज़्यादा खुशी. हैंगर, अ बिल्डिंग टू कीप एयरक्राफ्ट. सेंसेशनल, आउटस्टैंडिंग, एक्स्ट्राऑर्डिनरी. एंड्योर, बेयर हार्डशिप्स, मुश्किलात बर्दाश्त करना. स्टिंगिंग, शार्प, वेरी हार्श. ये वर्ड्स मीनिंग्स हैं. क्रिटिसिज्म, एक्ट ऑफ क्रिटिसाइजिंग. एंड डिज़ास्टर, अ सडन और ग्रेट फेलियर और मिसफॉर्चून, बहुत बड़ी बदकिस्मती, तबाही. अब देखिए, ये खुशी काबिले फहम थी, काबिले फहम समझ में आने वाली खुशी थी. अपने दोस्तों और घर वालों के साथ हैंगर में जमा
नासा के इंजीनियरों और हवाबाजों के नज़दीक मुश्किलात के शिकार एक इदारे के लिए यह कामयाबी की तरफ एक गैर मामूली वापसी थी। अब जो कोलंबिया खलाई जहाज़ की तबाही थी, उसके बाद अगर उन्हें ये कैप्सूल, स्पेस कैप्सूल पकड़ने में कामयाबी हो जाती तो उनकी पिछली नाकामी की जो बदनामी थी वो ख़त्म हो जाती, वो धुल जाती। लेकिन अब उनके साथ क्या हुआ? आखिर 2003 में कोलंबिया के खलाई जहाज़ की तबाही के बाद इसने कड़ी नुकताचीनी का सामना किया था। नासा पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ कि कोलंबिया का जो स्पेस शटल है वो तबाह हो गया। इसलिए नासा हर हाल में इस मिशन में कामयाबी चाहता था। देन 1-2 ह्यूज सिनेमा स्क्रीन्स इरेक्टेड बाय नासा, द स्पेस कैप्सूल अपीयर्ड अ टाइनी ग्लिंटिंग स्पैक स्पिनिंग वायलेंटली एज इट री एंटर्ड द अर्थ एटमोसफेयर। द मैसेज बिहाइंड द इमेज वॉज क्लियर, ओनली नासा कुड डू दिस, we are bringing a piece of the sun down to earth, said Charles Ilechi, director of NASA's Jet Propulsion Laboratory. मीनिंग्स देखिए, इरेक्टेड वर्टिकल इन पोजिशन, स्टैंडिंग अप, बिल्कुल सीधे खड़े। स्पेस कैप्सूल किसको कहेंगे? अ स्पेस कैप्सूल इज एन ऑफन क्रूड स्पेस क्राफ्ट दैट यूजेज अ ब्लंट बॉडी री एंट्री कैप्सूल टू री एंटर द अर्थ एटमोसफेयर विद आउट विंग्स। A space capsule is an often crewed spacecraft that uses a blunt body re-entry capsule to re-enter the Earth's atmosphere without wings. Glinting का मीनिंग क्या है? Flashing, gleaming, चमकता हुआ। Speck, small spot, particle, धब्बा, जर्रा। अब फिर नासा की लगाई हुई दो बड़ी बड़ी सिनेमा स्क्रीनों पर खलाई कैप्सूल नमूदार हुआ। वो स्क्रीन पर देख रहे थे। अब स्क्रीन पे जो इंजीनियर्स देख रहे थे उनको नज़र आया, उन्होंने कहा ओ कैप्सूल तो नज़र आ गया, एक छोटा सा चमकता हुआ धब्बा ज़मीन की फ़िज़ा में दोबारा दाखिल होकर तेज़ी से घूमता हुआ वो री एंटर हो गया। इस अक्स के पस मंज़र में पोशीदा पैगाम वाज़े था। क्या पैगाम? वो बहुत खुशी महसूस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सिर्फ नासा ऐसा कर सकती है, हम सूरज का एक टुकड़ा ज़मीन पर ला रहे हैं। नासा की जेट प्रोपल्शन लेबॉर्ट्री के डायरेक्टर चार्ल्स इलेची ने कहा, उसने अनाउंस कर दिया, उसने कहा कोई ये काम नहीं कर सकता लेकिन हम ला रहे हैं ये। सो द 4452 LB कैप्सूल रिलीज फ्रॉम नासा जेनेसिस स्पेसक्राफ्ट कंटेंड सैम्पल्स ऑफ सोलर विंड द मैटर फ्रॉम विच द यूनिवर्स वॉज क्रिएटेड। साइंटिस्ट होप्ड The stardust would help explain why life exists on Earth. अब देखिए, Genesis उस स्पेस क्राफ्ट का नाम है और ये सन का पार्टिकल यानी कि सोलर विंड को इसने ज़मीन पर लाना है, जो उन पायलट्स ने कैच करना है कैप्सूल को, और उस कैप्सूल से फिर जो वो मटेरियल मिलेगा वो साइंटिस्ट ने लेना है, और साइंटिस्ट उस पर रिसर्च करके ये साबित करेंगे कि लाइफ अर्थ पे क्यों एग्जिस्ट करती है। नासा के खलाई जहाज़ जेनेसिस के छोड़े हुए 4452 पाउंड वज़नी इस कैप्सूल में शमसी हवा के नमूने थे। ये पाउंड जो है ये वेट रिलेटेड है। जो पीछे हमने एक स्टार्ट में पाउंड पढ़ा था वो करेंसी रिलेटेड था, वो मादा जिससे कायनात तख्लीक हुई थी। साइंसदानों को उम्मीद थी कि सितारों की गर्द ये वजाहत करने में मदद करेगी कि ज़मीन पर ज़िंदगी क्यों मौजूद है। अब इतना ये वज़नी था और इससे जो मटेरियल मिलना था उस पर साइंसदानों ने तहकीक करनी थी। बट द जॉय सून टर्न टू हॉरर। इंस्टेड ऑफ द कैप्सूल्स पैराशूट्स ओपनिंग विच वुड हैव स्लोड द पॉड टू जस्ट 25 माइल पर आवर, इट कंटिन्यूड टू प्लॉमेट ट्विस्टिंग एंड टर्निंग इन द विंड। द कैप्सूल स्मैश्ड इनटू द ग्राउंड एट द कैटास्ट्रोफिक स्पीड ऑफ 193 mile per hour, forming a black and smoldering crater 30 miles from the base. Plummet, drop, girna. Smoldering, burning. Burning slowly, sulagta hua. Crater, explosion. Gada, hole. Magar kya hua? Magar khushi jald hi dehshat mein badal gayi. Capsule ke parachute khulne ki bajaye, ab capsule ke parachute khulte to uski speed kam honi thi. Capsule ke parachute khulne ki bajaye, जो उसकी रफ़्तार 25 मील फ़ी घंटा तक ले आते, अगर वो खुल जाते तो उसकी रफ़्तार इतनी हो जाती। ये हवा में बल खाता हुआ घूमता हुआ गिरता रहा।
कैप्सूल 193 मील फी घंटा की तबाह कुन रफ्तार से ज़मीन से टकराया। ओ माई गॉड, देखिए अगर पैराशूट खुल जाते तो उसकी स्पीड हो जाती 25 मील फी घंटा, लेकिन पैराशूट नहीं खुले तो 193 मील फी घंटा की रफ्तार से वो ज़मीन से टकराया और बेस से 30 मील के फासले पर एक सया सुलगता हुआ गढ़ा बना डाला, तबाह हो गया। सो वी हैव इम्पैक्ट, सेड द वॉइस फ्रॉम मिशन कंट्रोल इन कैलिफोर्निया। एट द डगवे मिलिट्री बेस देर वॉज साइलेंस, देन ग्रोन्स एंड स्निफ्स एज टीयर्स वर स्टिफल्ड, द मिशन हैड फेल्ड। ग्रोन, मौन, कराहना, स्निफ, सॉब, सिसकी लेना, स्टिफल, चॉक बैग, दबाना, घोंटना। टकराव हो गया, कैलिफोर्निया में मौजूद मिशन कंट्रोल से आवाज़ आई। डगवे मिलिट्री बेस में सन्नाटा था, फिर आंसुओं को दबाने की बदौलत कराहें और सिसकियां उभरी। मिशन नाकाम हो गया था। आई थिंक दैट द स्पेस बिजनेस हैज हम्बल्ड अस, शर्मिंदा किया, शर्मसार किया, सेड फिरोज नादरी, हेड ऑफ नासाज एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम। द मेन कंसर्न इज वेदर और नॉट वी हैव कंटामिनेशन ऑफ द कैप्सूल, ही सेड, एडिंग दैट इट वुड बी टेक्निकली पॉसिबल टू reassemble samples inside if they remained intact. अब देखिए उससे भी वो नाउमीद नहीं हुए, नया रास्ता उसमें से ढूंढ रहे हैं। हम्बल मेक somebody फील लेस इम्पॉर्टेंट, जिसको हम कहें कि शर्मसार होना, शर्मिंदा होना, ये इसका मीनिंग है। अब क्या कहा उसने, फिरोज नादरी ने, कहता है कि मेरा ख्याल है कि खिला के काम ने हमें शर्मिंदा कर दिया है। नासा के तहकीकी प्रोग्राम के सरबरा, ये तहकीकी प्रोग्राम के सरबरा थे फिरोज नादरी, उन्होंने कहा बड़ी तशवीश ये है कि कैप्सूल आलूदा हुआ है या नहीं हुआ। उन्होंने कहा यह इजाफा करते हुए कि अंदर मौजूद नमूनों को दोबारा यकजा करना तकनीकी तौर पर मुमकिन होगा अगर वो सलामत रहे तो। इफ़ द सैम्पल्स आर बियॉन्ड रिपेयर, नासा विल हैव टू वेट अंटिल द नेक्स्ट फेज कैप्सूल ड्यू इन जनवरी 2006 टू अनलॉक द सीक्रेट्स ऑफ द यूनिवर्स। वील जस्ट हैव टू फिगर आउट What went wrong and recover from it. अब अगर नमूने नाकाबले मुरम्मत हुए तो नासा को कायनात के राज खोलने के लिए जनवरी 2006 में आने वाले अगले खलाई कैप्सूल का इंतज़ार करना होगा। हमें सिर्फ ये पता लगाना होगा कि गलती कहाँ हुई है और इसकी तलाफी करना होगी। अब चूँकि वो ज़मीन के साथ टकराया था तो जो उसका मटीरियल है, अगर तो वो काबले मुरम्मत हुआ तो साइंटिस्ट कुछ ना कुछ रिसर्च कर सकते हैं, लेकिन अगर वो नाकाबले मुरम्मत हुआ तो फिर जो अगला खलाई कैप्सूल 2006 में आएगा उस वक्त तक साइंसदानों को इंतज़ार करना होगा और पायलट्स को इंतज़ार करना होगा और तब वो खलाई कैप्सूल को पकड़ेंगे। लेकिन इस दौरान उन्होंने ये भी देखना है कि गलती कहाँ हुई है और उस गलती की तलाफी कैसे की जाए। फॉर नासा द फेलियर इज़ नथिंग शॉर्ट ऑफ कैटास्ट्रोफिक, क़यामत से कम नहीं थी उनकी ये नाकामी। As the space agency is still reeling from 2003's Columbia space crash, अब जो 2003 में कोलंबिया का क्रैश हुआ था उसकी अभी तक शर्मिंदगी थी नासा को। The lesson perhaps is that no amount of Hollywood glamour can save a risky space mission from reality. Movies में जितना भी glamour हो, जितना भी adventure हो, जितनी भी thrill हो, वो reality से totally mismatch होती है। Reality में problems face करने पड़ते हैं, something of which The sun catchers were only too aware as they watched helplessly while the capsule shot past them and crashed into earth. Meanings dekhiye, catastrophic, disastrous, awful, tabakun, qiyamat khiz, real, feel giddy or confused, chakra jana, badkhwas ho jana, bukhla jana. NASA ke liye ye nakami tabahi se kam nahi, kyunki khalai idara ab bhi 2003 में कोलंबिया जहाज़ के गिरने से चकराया हुआ है। खिलाई इदारे में अभी भी वो क्रिटिसिज्म, वो तनकीद का सामना जो है वो अभी तक कर रहा है। शायद सबक ये है कि हॉलीवुड का ग्लैमर जितना भी हो, एक पुरखतर खिलाई मिशन को हकीकत से महफूज नहीं रख सकता। एक ऐसी बात जिसका सूरज दबोचने वालों को शिद्दत से एहसास हुआ होगा जब उन्होंने बेबसी के आलम में कैप्सूल को जन्नाटे से अपने पास से गुजरते और ज़मीन से टकराते हुए देखा होगा। अब थोड़ी सी हम डिटेल शेयर कर लें और जब आप दोबारा चैप्टर पढ़ेंगे तो ये डिटेल आपके पास होगी तो आपको ज़्यादा सही समझ आएगी। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है ये जेनेसिस। जेनेसिस वॉज आ नासा सैम्पल रिटर्न प्रोब
that collected a sample of solar wind particles and returned them to Earth for analysis. Or Genesis was launched in August 8, 2001, and the sample return capsule crash landed in Utah on September 8, 2004. वही जो हमने स्टार्ट में शेयर किया था कि तकरीबन 3 years का ये मिशन था. स्पेस क्राफ्ट किसको कहते हैं? व्हीकल यूज फॉर स्पेस ट्रैवल. अ स्पेस क्राफ्ट इज़ अ व्हीकल और मशीन डिजाइन टू फ्लाई इन आउटर स्पेस, अ टाइप ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट. स्पेस क्राफ्ट आर यूज फॉर अ वराइटी ऑफ पर्पजेज इंक्लूडिंग कम्युनिकेशंस, अर्थ ऑब्जर्वेशन, मेट्रोलॉजी, नेविगेशन, स्पेस कॉलोनाइजेशन, प्लानिटरी एक्सप्लोरेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ह्यूमंस एंड कार्गो. स्पेस कैप्सूल की पिक्चर देखिए. और अ री एंट्री कैप्सूल, अ री एंट्री कैप्सूल इज द पोर्शन ऑफ अ स्पेस कैप्सूल विच रिटर्न्स टू अर्थ फॉलोइंग अ स्पेस फ्लाइट. ये देखिए जी, री एंट्री कैप्सूल, अगर पैराशूट खुल जाते तो उसकी स्पीड स्लो हो जानी थी और फिर पायलट्स ने उस कैप्सूल को पकड़ लेना था, लेकिन पैराशूट नहीं खुले तो उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से वो टकरा गया. सो कीप लर्निंग, कीप एक्सेलिंग, टेक केयर. और जैसे अमरीन अजीम ने टॉपिक को सजेस्ट किया और मैंने उस पर वीडियो बनाई, आई एम एक्सपेक्टिंग दैट माई अदर स्टूडेंट्स विल ऑल्सो शेयर देयर टॉपिक्स ऑन द टॉपिक विच दे नीड any video or any clarification. So take care and keep learning, keep excelling.